तो दोस्तों अभी पहुंच गया हूँ जी मैं ट्रक मार्केट अहमदाबाद के अंदर और अभी बजे है रात के 11 और आज संडे का दिन ट्रक मार्केट में वैसे ही इतना रश है। जस्ट टू लेट यू नो यहाँ पे ट्रक्स नहीं मिलते बट यहाँ पे है फूड ट्रक्स और फूड ट्रक्स जो है मैंने पहले भी इस जगह का टूर कर चुका हूँ और इस जगह पे अल्टीमेट जो है खाने की चॉइसेस है। हर तरह का स्ट्रीट फूड आप नाम लो वो आपको यहाँ पे मिलेगा। ज़बरदस्त जगह है और यूनिक एक्सपीरियंसेस यहाँ पे आपको जो है वो मिलते हैं। तो ट्रक मार्केट तो मेरी हमेशा से रिकमेंडेशन रही है और अहमदाबाद की जो वाइब है, अभी देखो आपको किसी एंगल से लग रहा है कि अभी रात का टाइम है, ऑलमोस्ट 12 बजने वाले हैं थोड़ी देर में, लेकिन लोग अपने घरों से निकले हुए हैं, एंजॉय कर रहे हैं पूरी तरह से, खा पी रहे हैं, अलग अलग कुजीन जो है वो एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे आपको वेजिटेरियन ऑप्शंस जो हैं और डिफरेंट तरह के जो हैं स्ट्रीट ऑप्शन। दाबेली ट्राई मैंने करी, दाबेली ज़बरदस्त टेस्ट उसका जो है वो यहाँ पे है। चलो अब रश के अंदर चलते हैं और एक मैं आपको चक्कर लगवा देता हूँ, एक राउंड लगवा देता हूँ इस जगह का कि यहाँ पे क्या क्या आपको देखने को मिलेगा। सो कैमरा टर्न करता हूँ मैं एंड लेट्स सी व्हाट इज द एम्बियंस और इस वक्त क्या यहाँ पे हाल है। चलिए of our paths, feelings part our ways, keeping us close but estranged now, dreams holding us closer, meadows of our youth, 107 days, but recalling it backwards, our dreams holding us closer. So clear, ooh, we can see so clear. तो अभी एक यूनिक चीज़ जो है वो मैं आपको दिखाता हूँ। माँ भद्रकाली द सोडा शॉप इस जगह पे बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और यहाँ पे मिलते हैं जी सोडा के शॉट्स और अभी आगे रश बहुत है, मैं आगे अभी जा नहीं रहा, लेकिन यूनिक वे है भाई इस बंदे का सोडा बनाने का। तो जो गैस का कैनिस्टर है वो इन्होंने ऊपर रखा हुआ है, सोडा प्रिपेयर करते हैं, उसके अंदर शॉट डालते हैं, जो भी आपको फ्लेवर चाहिए, पिना कोलाडा या लेमन या कोई भी, वो शॉट प्रिपेयर करते हैं और सोडा ऊपर से डालते हैं और उसका पूरा एक फाउंटेन निकलता है सोडा का जो आपको पीना है बिल्कुल उसके गिरने से पहले। सो डेफिनेटली बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस है ये। अगर आप यहाँ पे आ रहे हो ट्रक मार्केट में तो भद्रकाली सोडा शॉप पे एक बार इसको ट्राई करना जैसे ये सर्व होता है, सो दैट वी विल सी कि कैसे। अब स्टाइल बंदे का बड़ा सही है यार, सोडा प्रिपेयर करने का और सर्व करने का भी बड़े प्यार से सर्व कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। वैरायटी की बात अगर आप करो तो यहाँ पे आप देखो कि हर चीज़ आप सामने देखो, हांडवो है, कीचो है,
पुलाव है, डोसा है, उसके बाद पंजाबी पराठा है, डोसा है। देन सबसे प्यारी चीज़ जो यहाँ पे मिलती है, जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, दैट इज़ द जामुन शॉट्स। और जामुन शॉट्स के साथ फालसा फ्रूट के शॉट्स भी जो हैं वो भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। सो लेट मी ट्राई एंड सी जहाँ पे ये मिल रहे हैं। तो आप आइए यहाँ पे आईसी माइसी में एंड यू विल गेट जामुन शॉट्स, फालसा शॉट्स, और भी बहुत तरह के हैं। सो इसकी बात कर रहा हूँ मैं। फ्रोज़न फ्रूट रेडी टू ड्रिंक और सॉल्ट के साथ ही सर्व करते हैं। वन ऑफ द ग्रेट थिंग्स हियर। तो जी ये वीडियो मैंने बिल्कुल एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी, लंबी वीडियो नहीं है ज़्यादा। तो ये ट्रक मार्केट का एक तरह से आपको मैंने टूर दे दिया है और अलग अलग आइटम्स जो हैं वो आप यहाँ पे आके ट्राई कीजिए, एक्सप्लोर कीजिए। रतलाम कैफ़े हाउस यहाँ पे आइए। अपनी वीडियो को ख़त्म करते हैं, आज के दिन की वीडियो को यहाँ पे। सॉरी छोटी वीडियो बनाई, लेकिन टाइम आज इतना ही था। और दोबारा मिलूँगा मैं आपको कल एक नई वीडियो में। और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर ज़रूर करना। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में।